ये देखो, ये महिला जापान या चाइना की है जो कि एक ट्रेन ड्राइवर है, लेकिन मेरे को ये नहीं मालूम कि ये कौन सा ट्रेन चला रही है। लेकिन जापान देश में ज्यादातर मेट्रो ट्रेन ही चलता है, इसलिए मेरे को लग रहा है कि ये मेट्रो ट्रेन ही है। और ये महिला बहुत अच्छे से ट्रेन चला रही है, जो कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। और ये महिला अपना घर बार चलाने के लिए कुछ भी कर सकती है। और जापान में ज्यादातर ट्रेन ब्रिज पर ही चलते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। और ये महिला इस अपने काम से बहुत खुश है। और मैं ये बता दूं कि इस लड़की का डेली का काम है और ये अपने घर के खर्चे खुद उठाती है। और इसका हस्बैंड इसके साथ नहीं रहता है, क्योंकि काम करते समय दोनों अलग रहते हैं। और इस महिला के लिए एक लाइक तो बनता है जो अपना घर संभालती है।